क्या आपको सुबह उठते ही जबड़ों में दर्द, सर में भारीपन या दांतों में झंझनाहट रहती है? तो फिर हो सकता है आपको ब्रक्सिज्म हो। ब्रक्सिज्म यानी कि सारी रात दांतों का दांतों से पिसते रहना या टकराते रहना। इसके आम तौर पर कारण स्ट्रेस और एंजाइटी होता है। अगर आपको भी ऐसे कोई लक्षण है तो आप अपने डेंटिस्ट से ज़रूर मिलें। शुरुआती स्टेजेस में नाइट गार्ड की सहायता से तो दांतों को होने वाले नुकसान से रोका जा सकता है, और साथ में स्ट्रेस मैनेजमेंट भी बहुत ज़रूरी है। ऐसे में स्ट्रेस के लिए भी अपने डॉक्टर से मिलें, एंटी एंजाइटी मेडिसिन और स्ट्रेस फ्री लाइफस्टाइल को अपनाएं।